बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जोया गोट फार्म। दोस्तों आज माशाल्लाह एक पेयर अमृतसरी बीटल ब्रीडर क्वालिटी में बच्चा फॉर सेल के लिए लेकर आए हैं। दोस्तों वीडियो में हम आपको इसके बारे में पूरी डिटेल बताएंगे और कीमत भी बताएंगे। वीडियो पूरी देखिएगा, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। दोस्तों ये पेयर अमृतसरी बीटल है, क्वालिटी आपके सामने है। कानों की लेंथ चेक करें, पंजाबी में जिसे कहा जाता है लापर चेक करें। माशाल्लाह एक अच्छी ब्लड लाइन से है। इसकी फेस ब्यूटी देखें और इसकी जो वाइट आइज़ हैं माशाल्लाह, अगर इसको ब्रीडर क्वालिटी के हिसाब से देखा जाए तो ये 80% से ऊपर आप इसको ब्रीडर कंसिडर कर सकते हैं। एक अच्छा और मियारी ब्रीडर ये बन सकता है। दोस्तों किसी भी भाई को पसंद आए तो आप दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। कीमत की बात करें तो इसकी जो डिमांड है वो 20,000 है। अगर किसी भाई को दोस्त को पसंद आए तो दिए गए नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं, इंशाल्लाह कमी पेशी की जाएगी। प्यार मोहब्बत लागू है। दोस्तों क्वालिटी आपके सामने है। दुम बिल्कुल सीधी, लंबी दुम, हाइट लेंथ माशाल्लाह बहुत अच्छी। सबसे जो इसमें अच्छी बात है वो इसके कानों के लेंथ आप देखें। माशाल्लाह नॉर्मल बच्चे के इतने कान नहीं होते। कानों की चौड़ाई, कानों की लंबाई और फेस ब्यूटी माशाल्लाह, वाइट आइज़ और इसके जो टांगों के जोड़ हैं माशाल्लाह, एक अच्छा ब्रीडर बच्चा बनने वाला ये ब्रीडर बनेगा इंशाल्लाह। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मज़ीद अच्छी आने वाली वीडियोस आपको मिल सकें। आप वीडियो को एंजॉय कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वाचिंग। खुदा हाफिज़।